स्टार्ट। वेलकम टू आवर ब्लॉग लिविंग विद मिश्रा। आज हमें छतरपुर में MRF की शोरूम के बाहर हमारा टायर खराब हो गया, टायर चेंज करवाने आए हैं। यहाँ मुझे झटका लगा है बहुत खतरनाक। मैंने सोचा 3500 का टायर होगा, 4700 का टायर बता रहे हैं। मेरे फटके हाथ में आ गई है। देखते हैं, अपना मैनेज करेंगे। डलवा रहे टायर हम। अब जा रहा हूँ मैं, इसको खत्म कर रहे हैं, बर्नआउट मारेंगे। एक सपना देखा था, शौक था मेरा, वो पूरा करने जा रहा हूँ। ये दे देखिए, मिश्रा ने टायर की माँ बहन एक कर दी और कुछ नहीं कर सकता लाइफ में। यही है भाई, मेहनत करो मेहनत, पैसा बहुत लगता है भाई को। पेट्रोल डाल के यही सोचा था, पेट्रोल इसमें कहाँ से निकाल रहे हैं। अब ये खुल रहा है इसका पिछला वाला टायर, थोड़े देर में चेंज हो जाएगा। आज इन्हें बताओ डिटेल दो टायर में क्या। टायर डलवाने से पहले एक चीज का ध्यान रखना, पहले तो अपना साइज देखना है। 150 60 R17। तुम्हारे जो प्रीवियस टायर लगा हुआ है उसमें भी सेम टायर का साइज होना चाहिए, नहीं तो दिक्कत होती है एयर लीकेज की ट्यूबलेस में। और दूसरी चीज, यहाँ पे देखो 22 लिखा है, इसका मतलब 2022 का टायर है। ये जरूर देख के लेना, कई बंदे पुराना टायर डाल देते हैं, उसकी वजह से जो रिम की साइडें होती हैं वो लीक करती हैं। तो इस चीज का बहुत ध्यान रखना है, नहीं तो तुम्हारे पैसा वेस्ट है और कुछ नहीं है। यार सोचो था वैसा नहीं हुआ, वरना मतलब धुआं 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 हो जाएगा चारों तरफ धुआं धुआं हुआ ही नहीं। मतलब फाड़ने के प्लान से आया था, और टायर फाड़ने के प्लान से आया था, जगह नहीं मिली फाड़ने की। रोड पे थोड़ी फट जाता है, फट जाता है। यहाँ नहीं पड़ता, मेन रोड पे पड़ जाता है। यहाँ मिट्टी है ना, वो ग्रिप नहीं बनती अगले टायर में, समझ रहा है। लेकिन भी अलग लगता है क्या करता है। तो महंगी बाइकों के टायर ना मशीन से निकलवाया करो, रिम चटका देते, रिम यहाँ आती 8-9 हज़ार रुपये। नहीं ना भाई, एक बार चटका दी थी मैं, और ठीक करवा के ला देगा, फिर ठीक करवा के ला के माल लगा देते इसमें, समझ रहे हो ना। अब लगेगी बिजली, ले आइए। ये क्या चीज़ लगा रहे हो क्या? ये वाइट इससे क्या होता है? इससे क्या होता है, जो लीक होता है, लीकेज होती है ना गैस, वो कवर हो जाता है, बैठ जाता है टायर प्रॉपर। अब लगेगी नीली, अब बनेगी ग्रिप। टायर तो हो गया अपना चेंज, फिटिंग करवा के निकलो, भाग देंगे, पैसे नहीं देंगे। हाइड्रल प्रो ले लूँगा मैं।
ड्राइव लेने देखता रही हो तो तुम भी देखते रहो। बढ़िया है भाई। ग्रिप तो भी नहीं आ रही।